हेलो एवरीबॉडी, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके जाने माने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है फार्मा ज्ञान बाई वैभव अग्निहोत्री। और मैं आज आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं ड्रग्स एक्टिंग ऑन रेस्पिरेटरी सिस्टम का लेक्चर 4, जिसमें आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं हमारा कफ सेंटर सप्रेसेंट या फिर एंटीटसिव्स, जो कि इस क्लास का आखिरी ड्रग्स होते हैं। तो बिना टाइम गवाए हुए हम लोग शुरुआत करते हैं अपने वीडियो लेक्चर की। एंटीटसिव एजेंट्स या फिर कफ सेंटर सप्रेसेंट्स जो होते हैं ये वो ड्रग्स होते हैं जो कि सीएनएस पर एक्ट करते हैं। सीएनएस यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर एक्ट करते हैं और वहां पर इनका काम क्या होता है, ये इंक्रीज करते हैं द थ्रेशोल्ड ऑफ द कफ सेंटर। ठीक है, मतलब ये कि जो कफ को रिटेंशन करने वाली जो एबिलिटी होती है उसको बढ़ाने का काम करते हैं और ये पेरिफेरली एक्ट करते हैं इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। ठीक है, और इसके बाद में क्या होता है, ये एक्ट करते हैं, इनका जो एक्शन होता है ये खांसी को कंट्रोल करता है, मींस कफ को कंट्रोल करता है रेदर देन उसको एलिमिनेट करने की बजाय। मतलब ये होता है कि इस ड्रग को एडमिनिस्टर करने के बाद में खांसी बंद हो जाती है, बल्कि उसमें से कोई भी म्यूकस जो जमा हुआ है या फिर अगर सीक्रेशन हो रहा है तो वो भी नहीं होगा, मींस एलिमिनेशन नहीं होता है। ठीक है, दिस इज देयर प्राइमरी एक्शन। इसके बाद में अगर हम लोग देखा जाए तो ये जो कफ होती है इसको हम लोग सिर्फ सूखी खांसी में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये इसको सप्रेस करने का काम कर रहा है। इसके अलावा इसके क्लासिफिकेशंस देखे जाए तो जो एंटीटसिव ड्रग्स होते हैं उनको हम लोग 3 क्लासेस के अंदर क्लासिफाई करते हैं। सबसे पहली जो क्लास होती है दैट इज ऑपियोइड्स, दूसरी क्लास जो होती है दैट इज नॉन ऑपियोइड्स और तीसरी क्लास होती है एंटीहिस्टामीन्स। ठीक है, अब ऑपियोइड्स जो होते हैं हर किसी को मालूम होता है, हर कोई फार्मा या फिर मेडिकल साइंस में जो भी स्टडी कर रहा है स्टूडेंट, उसको हर किसी को मालूम है कि ऑपियोइड्स के अंदर जो ड्रग्स आती हैं दे आर मेनली कोडीन, मॉर्फिन, मिथाइल मॉर्फिन एंड मैनी मोर, मींस द डेरिवेटिव्स ऑफ द मॉर्फिन आर ऑपियोइड्स ड्रग्स। ठीक है, इसके अलावा ये जो ड्रग्स होती हैं इन ड्रग्स की एक प्रॉपर्टी होती है कि ये एनाल्जेसिक्स भी होती है और एंटीटसिव्स भी होती है। ठीक है, एनाल्जेसिक्स मतलब कि इन ड्रग्स को हम लोग एनेस्थीसिया कॉज करने में भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि इनकी ओवरडोज होने पर एनेस्थीसिया, प्यूपिल का डायलेशन, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन और कार्डियक डिप्रेशन जैसे कुछ सिम्टम्स भी मिल सकते हैं। ठीक है, दूसरी क्लास जो होती है नॉन ऑपियोइड ड्रग्स होते हैं, मतलब कि इसके अंदर किसी भी तरीके का मॉर्फिन का डेरिवेटिव्स नहीं होते हैं। ठीक है, जैसे डेक्स्ट्रोमेथोर्फान जो होती है ये सबसे ज्यादा यूज करी जाने वाली कफ सप्रेसेंट एंटीटसिव ड्रग होती है। इसके अलावा जो दूसरी इस क्लास की मोस्टली प्रेफर्ड ड्रग होती है नॉस्कैपिन, और ये दोनों ड्रग्स जो हैं ये आपके एग्जामिनेशन पर्पस से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। मैं इन सभी को हाईलाइट कर देता हूं। ये जो ड्रग्स हैं इस क्लास की, ये 2 ड्रग्स एग्जामिनेशन पर्पस से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, और थर्ड क्लास जो होती है दैट इज एंटीहिस्टामीन। एंटीहिस्टामीन जो होते हैं इसके क्या करते हैं, जाहिर सी बात है जो हिस्टामीन रिसेप्टर्स होते हैं उनको ये ब्लॉक कर देते हैं, जिस वजह से किसी भी तरीके का कोई भी नर्व इंपल्स ट्रेवल नहीं कर सकता है। ठीक है, हालांकि इनकी जो एंटीटसिव एक्टिविटी होती है दैट इज नॉट टू मच प्रोन, बट स्टिल इनका जो एक्शन होता है वो रेस्पिरेटरी सिस्टम को या फिर कफ सेंटर्स जो होते हैं उसको ब्लॉक करने का काम करता है। इसके अंदर 2 ड्रग्स आते हैं, जैसे कि एक है प्रोमिथाजीन और दूसरा है डाइफेनहाइड्रामीन। ठीक है, डाइफेनहाइड्रामीन और प्रोमिथाजीन आर द 2 ड्रग्स ऑफ एंटीहिस्टामीन क्लास। नेक्स्ट, विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम वी आर रशिंग टुवर्ड्स द ऑपियोइड्स। ठीक है, वही चीज है मैंने जो आपको अभी ऊपर बताया है कि ये एनाल्जेसिक्स भी होते हैं और एंटीटसिव्स भी होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली ड्रग जो आती है दैट इज कोडीन। कोडीन जो होती है वो एक 3 मेथाइल मॉर्फिन का एक डेरिवेटिव भी होता है। ठीक है, और ये एक नेचुरल आइसोमर होता है किसका, मिथाइलेटेड मॉर्फिन का। ठीक है, नेक्स्ट, ये जो ड्रग्स होती हैं दे आर म्यू रिसेप्टर एगोनिस्ट। म्यू रिसेप्टर्स एगोनिस्ट होते हैं ये जो ड्रग्स होते हैं। इसके अलावा वही बात आ रही है फिर से कि ओवरडोज अगर इनकी हम कंज्यूम करते हैं तो ओवरडोज प्रोड्यूस करता है सीएनएस डिप्रेशन। एनाल्जेसिया की बात आ रही है, सीएनएस डिप्रेशन होगा, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होगा। पिन पॉइंट प्यूपिल मतलब कि जो आंखों की पुतलियां हैं वो बहुत छोटी हो जाती हैं, संकीर्ण हो जाती हैं और कॉमा भी हो सकता है। ठीक है, तो ये इनके कुछ ओवरडोज के इफेक्ट्स हैं। इसके अलावा जो इनके थेराप्यूटिक यूजेस होते हैं, मतलब हम इस ड्रग को जो कोडीन होती है इस ड्रग को कहां कहां यूज कर सकते हैं, तो सबसे पहला होता है कफ
यानी कि खांसी में इसका इस्तेमाल होता है। जाहिर सी बात है इसके अंदर एंटी टसिव प्रॉपर्टी है, तो हम इसको खांसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद में दूसरी चीज है डायरिया। अगर लूज मोशंस हो रहे हैं, वाटर लॉस हो रहा है थ्रू द फीकस, तो क्या होता है कि हम लोग उसमें भी इस ड्रग को मीन्स कोडीन को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा माइल्ड टू मॉडरेट पेन, मतलब धीमे से तेज दर्द होने पर भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं एज एन पेन किलर और एज एन एनाल्जेसिक्स। ठीक है, क्योंकि ये सीएनएस को डिप्रेस करता है, रेस्पिरेशन को डिप्रेस करता है, उसकी जो मोटर एक्टिविटी होती है उसको ये डिप्रेस करता है, जिस वजह से पेन का जो सेंसेशन होता है वो रिवर्सिबली लॉस हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट जो बचता है इसके बाद में इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, आईबीएस। इट इज मोस्ट कॉमनली सीन डिसऑर्डर इन इंडियन एंड वर्ल्ड वाइड पॉपुलेशन। इसमें क्या होता है कि जब आप बहुत सारे ड्रग्स को जो कि डाइजेस्टेंट होते हैं, इनको अगर आप कंटिन्यूअस यूज करते हैं तो आपके जो इंटेस्टाइनल और जो इंटेस्टाइनल मसल्स होती हैं, जो म्यूकोसास होती हैं, इनकी एबिलिटी लॉस हो जाती है कि ये अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं कर पाते, तो उनकी एक्टिविटी को इंड्यूस करने के लिए कुछ ड्रग्स दिए जाते हैं। ठीक है, तो उसमें भी आप ऑपियोइड्स का यूज कर सकते हैं आईबीएस के केस में। अब इसके कुछ एडवर्स इफेक्ट, मतलब इनके नुकसान क्या क्या हो सकते हैं वो देख लेते हैं। तो अगर नुकसान की बात करी जाए तो इसकी वजह से थोड़ी सी इचिंग महसूस हो सकती है, जगह जगह पर आपको खुजली सी महसूस हो सकती है, नोजिया मतलब वॉमिटिंग के सेंसेशंस होंगे लेकिन वॉमिटिंग नहीं होगी। दूसरी चीज आती है कि कभी अगर और ज्यादा डोज इसकी कंज्यूम कर ली जाती है तो वॉमिटिंग भी हो सकती है। इसके अलावा ड्राई माउथ मतलब मुंह का या गले का सूखना और ड्राउसीनेस भी हो सकती है, आपको थोड़ा सा आलस आ सकता है। नेक्स्ट हाइपोटेंशन, मतलब कि जब आपका सीएनएस और जो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है वो डिप्रेस हो रहा है, आपके हार्ट की पंपिंग एबिलिटी कुछ समय के लिए रिवर्सिबली लॉस हो रही है, तो फिर जाहिर सी बात है जो ब्लड प्रेशर होगा विक्टिम का वो रिड्यूस हो जाएगा, इट विल फॉल डाउन फ्रॉम द नॉर्मल वैल्यूज। यूरिनरी रिटेंशन, मतलब कि जो फिल्ट्रेशन एबिलिटी होती है आपकी किडनीज की, यूरिन आउटपुट का जो रेट होता है वो रिड्यूस हो जाएगा, आपको यूरिन में दिक्कत हो सकती है। डिप्रेशन, मानसिक तनाव आ सकता है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन मतलब पेट गुम हो सकता है। ठीक है, तो ऐसे कुछ और भी इसके साइड इफेक्ट्स हैं, बट जो मेन है और जो आसान है वो मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर दिए हैं। इसके बाद में इसकी जो दूसरी क्लास आती है दैट इज नॉन ऑपियोइड्स, मतलब कि वो ड्रग्स जो कि एनाल्जेसिक एक्टिविटीज नहीं रखते हैं बट दे आर एग्जैक्टली एंटीटसिव्स और द कफ सप्रेसेंट ड्रग्स, तो उनकी बात करते हैं। इसके अंदर जो सबसे पहले ड्रग आती है DXM, यहां पर मैंने इंडिकेट किया हुआ है इसको, जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान होता है इसको DXM या फिर DM से भी इंडिकेट कर सकते हैं। ठीक है, तो जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान होता है इट इज द वन ऑफ द एक्टिव इंग्रेडिएंट ऑफ मेनी OTC कोल्ड एंड कफ मेडिसिन, मतलब कि आज तक जितने भी हम लोग दवाइयां यूज कर रहे हैं, जो कफ सिरप्स हम लोग पी रहे हैं या फिर जो भी कफ रेमेडीज और कोल्ड रेमेडीज हम लोग ले रहे हैं, उन सब में सबसे ज्यादा प्रयुक्त होने वाला जो ड्रग होता है, एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है, वो होता है डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन। ठीक है, इट इज सोल्ड इन द फॉर्म ऑफ टैबलेट, सिरप एंड स्प्रे। ठीक है, क्योंकि ये कुछ केसेस में पेन रिलीफ की तरह भी काम करता है, एज अ पेन रिलीवर इट एक्ट करता है। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसकी 3 फॉर्म्स मिलती हैं, या तो ये टैबलेट के फॉर्म में मिल सकता है, या फिर ये सिरप के फॉर्म में मिल सकता है, या फिर ये स्प्रे के फॉर्म में भी मिल सकता है। ठीक है, अगर डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन की प्योर फॉर्म को देखा जाए तो ये एक व्हाइट पाउडर मिल्क के फॉर्म में मिलता है। ठीक है, इसके अलावा ये जो होता है ये एक एन मिथाइल डी एस्पार्टेट, जिसको NMDA रिसेप्टर भी कहा जाता है। ठीक है, आई रिपीट अगेन, एन मिथाइल डी एस्पार्टेट। नेवर फॉरगेट दिस बिकॉज दिस इज गोना अ गन पॉइंट फॉर यू ऑल। अगर आप ये पॉइंट एग्जाम में मेंशन करके आते हैं तो श्योरली आपको मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो ये जो ड्रग होती है, जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फैन होती है, ये एक NMDA रिसेप्टर एंटागोनिस्ट होता है। NMDA की फुल फॉर्म होती है एन मिथाइल डी एस्पार्टेट। ठीक है, इसके बाद में ये जो ड्रग होती है इट प्रोड्यूसेस द सिमिलर इफेक्ट्स एज कीटामीन एंड फेनिसाइक्लिडीन। ठीक है, इसके जो इफेक्ट्स होते हैं वो कीटामीन और फेनिसाइक्लिडीन के सिमिलर होते हैं। इसके बाद में जो नेक्स्ट ड्रग यहां पर आ रही है दैट इज नॉस्कैपिन। इसी की नॉन ऑपियोइड्स की दूसरी और सबसे ज्यादा सेकंड सबसे ज्यादा यूज करी जाने वाली ड्रग होती है एज एन कफ एंड कोल्ड रेमेडी। ठीक है, ये जो होती है इट इज एन बेंजाइल आइसोक्विनोलिन एल्कलॉइड डेरिवेटिव।
ठीक है, आई रिपीट अगेन दैट द नॉस्कैपिन इज ए बेंजाइल आइसोक्विनोलीन एल्कलॉइड डेरिवेटिव विदाउट सिग्निफिकेंट पेन किलिंग प्रॉपर्टी। मतलब यह है कि इस एंटीटसिव ड्रग में पेन रिलीविंग एक्टिविटी नहीं होती है, इससे दर्द में कोई आराम नहीं मिलता है। इसके बाद में इट इज यूज्ड फॉर इट्स एंटीटसिव एक्टिविटी एंड आल्सो यूज्ड एज एंटी कैंसर ड्रग। मेजोरिटी में हम लोग इस ड्रग को एज एंटीटसिव मींस एज अ कफ सप्रेसेंट यूज करते हैं, बट इन सम केसेस इट आल्सो हैज एंटी कैंसर एक्टिविटीज, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है इट्स एंटीटसिव इफेक्ट इज मेडिएटेड बाय इट्स सिग्मा रिसेप्टर एगोनिस्ट एक्टिविटीज। मतलब कि जो हमारा कफ सेंटर होता है वहां पर जो सिग्मा रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, ये उन सिग्मा रिसेप्टर को एगोनिस्ट की तरह काम करता है। मतलब उसकी जो एक्टिविटी होती है उस एक्टिविटी को बढ़ा देता है। तो इसीलिए हम लोग इसको क्या करते हैं, एज एंटीटसिव यूज करते हैं। अब जो साइड इफेक्ट्स आ रहे हैं जो कि नॉन ऑपियोइड्स के हैं उनकी बात कर लेते हैं। ये जो ड्रग्स होती हैं जैसे कि डेक्स्ट्रोमिथोर्फान और जो नॉस्कैपिन होती हैं, ये दोनों ड्रग्स क्या करती हैं, ये हार्ट रेट को इंक्रीज कर देती हैं। मतलब दिल की जो धड़कनें होती हैं, जो हृदय गति होती है उसको बढ़ा देते हैं। इसके अलावा जब हृदय गति बढ़ती है तो जाहिर सी बात है चेस्ट में पेन महसूस होता है, पिन पॉइंट पेन फील हो सकता है। तो वही दूसरा साइड इफेक्ट है, दैट इज चेस्ट पेन। स्लीपलीनेस मतलब कि नींद नहीं आएगी, जाहिर सी बात है हार्ट रेट अगर तेज होगा और चेस्ट में पेन होगा तो व्यक्ति सो नहीं सकता आसानी से। इसके अलावा प्रोस्टेट के जो आपका प्रोस्टेट ग्लैंड होता है उसमें स्वेलिंग हो सकती है, इन्फ्लामेशन हो सकता है। डायलेटेड प्यूपिल्स, जो पुतलियां हैं जो कि हमारे ओपियोइड्स क्या कर रहे थे, उसको पिन पॉइंट कर रहे थे, बहुत ज्यादा संकीर्ण कर दे रहे थे, ये उसको फैलाने का काम करता है, बहुत ज्यादा उसको फैला देता है, वाइड हो जाती हैं। शेकिंग एंड मसल स्पैज्म मतलब कि जो आपके मसल्स हैं वहां पर वाइब्रेशंस फील हो सकते हैं, वहां पर कपकपाना शुरू हो सकता है, ठीक है। इसके बाद में लॉस ऑफ सेक्सुअल ड्राइव मींस जो सेक्सुअल लाइफ है उसको भी डिस्टर्ब करने का काम करता है अगर इसकी ओवरडोज आप कंज्यूम करते हैं तो, ठीक है। इसके बाद में जो इसकी लास्ट क्लास बचती है इस ड्रग्स की, दैट इज एंटीहिस्टामीन्स। एंटीहिस्टामीन्स जो होते हैं कि दे अफोर्ड रिलीफ इन कफ ड्यू टू देयर सेडेटिव एंड एंटीकोलिनर्जिक एक्शंस। सेडेटिव एंड एंटीकोलिनर्जिक एक्शंस की बात जब आ जाती है तो फिर हम सभी जानते हैं कि सेडेशंस मतलब कि एक ऐसी कंडीशन जिसमें व्यक्ति को थोड़ी देर के लिए हल्का सा ड्राउसीनेस फील होती है लेकिन वो बेहोश नहीं होता। और एंटीकोलिनर्जिक एक्शंस यानी कि ये सीएनएस को डिप्रेस करने का काम करते हैं, ठीक है। इसीलिए इनको हम लोग एज एंटीटसिव यूज कर सकते हैं, ठीक। दे लैक सिलेक्टिविटी फॉर द कफ सेंटर। जो कफ सेंटर आपके सीएनएस के अंदर प्रेजेंट होता है, सिलेक्टिवली इसका उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता, मतलब कि कफ सेंटर को कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करता ये ड्रग। इसके अलावा दे हैव नो एक्सपेक्टोरेंट एक्शन बट स्टिल इट डिक्रीजेस द सीक्रेशन बाय एंटीकोलिनर्जिक एक्शंस। मतलब कि जो एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं उसकी तरह से इसका कोई रोल नहीं होता। एक्सपेक्टोरेंट्स के लिए आप मेरा एक्सपेक्टोरेंट्स का वीडियो देख सकते हैं आसान तरीके से। और इसके बाद में लेकिन फिर भी ये क्या होते हैं कि ये जो सीक्रेशंस होते हैं, जो म्यूकस का सीक्रेशन होता है या फिर अदर जो सीक्रेशंस होते हैं, ये उनको रिड्यूस करता है क्योंकि ये एंटीकोलिनर्जिक होता है। एंटीकोलिनर्जिक यानी कि सीएनएस को डिप्रेस करने वाला। सीएनएस को डिप्रेस जब करता है तो उसकी जो मोटर एक्टिविटी होती है वो डिप्रेस होती है, जिस वजह से जो सीक्रेशंस होते हैं वो रुक जाते हैं या कुछ समय के लिए अवॉइड हो जाते हैं। लास्ट जो होता है इट इज लेस इफेक्टिव इन अस्थमा। मतलब ये कि इस ड्रग का अस्थमा में कोई भी रोल नहीं होता है, ठीक है। तो दिस इज ऑल अबाउट द ड्रग्स एक्टिंग ऑन रेस्पिरेटरी सिस्टम एंड वी फिनिश दिस विद एंटीटसिव, द लास्ट क्लास ऑफ द ड्रग्स एक्टिंग ऑन रेस्पिरेटरी सिस्टम। इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल कैरी ऑन द ड्रग्स एक्टिंग ऑन द ब्लड एंड द ब्लड फॉर्मिंग एजेंट्स, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपका प्यार देते रहें। थैंक यू।